आप सबों का मसीह में जय मसीह क्या। और मेरे विश्वासी भाइयों और बहनों के लिए मैं आज फिर हाजिर हूँ आपके सामने में और एक संदेश लेकर आई हूँ, क्योंकि हम एडवेंटिस्ट बिलीव के बारे में सीख रहे हैं, तो एडवेंटिस्ट टीचिंग के बारे में हम सीख रहे हैं और अपने अगले अध्याय में जाएंगे, जो है आज का अध्याय है सबक के बारे में। द चैप्टर दैट आई एम गोइंग टू स्टडी टुडे विद यू इज द सबक टीचिंग्स एंड हाउ we must keep the Sabbath holy and how it was started. So this is the topic that I'm going to take up today. I'm sure my viewers are waiting for this message, and my believers, I want to welcome you to my channel, and I want you to please share it with your friends and relatives and tell them to subscribe to my channel so that the next message that I'm going to give them, they will get it on their email or whatever they are doing it. Okay, so let's begin our lesson for today, the Sabbath. And before we go into our Sabbath lesson, let's pray. Our Father in heaven, once again we want to thank you that you've been very kind and gracious to us. You have taken care of us throughout the week. We come to thee at the start of another Sabbath evening and to worship you, to bring praises and honor to your name. And we want to pray for all my viewers, and if there are sick ones, touch them and restore them back to normal health. Fill me with your Holy Spirit. What I speak may be your words and not my own words. Let the people see you through my message. For I ask this, your blessings in Jesus' name. Amen. Sabbath ke baare mein, jaise hum bata rahe hain ki ye Sabbath jo hai, bahut hi ahem topic hai. हम प्रोटेस्टेंट चर्चेस के लिए, स्पेशली सेवन डे एडवेंटिस्ट चर्च के लिए, क्योंकि सेवन डे एडवेंटिस्ट चर्च की जो टीचिंग्स है वो जो है सबथ के ऊपर बेस है। और हम देखते हैं कि ये सबथ जो है आदम और हवा को, जब परमेश्वर ने आदम और हवा को जब बागेदन में रखा, दे वर पुट इन द गार्डन ऑफ ईडन एंड गॉड क्रिएटेड द वर्ल्ड इन सिक्स डेज एंड सो वी हैव सबथ एज द मेमोरियल ऑफ क्रिएशन। तो जैसे हम देखते हैं कि छह दिन जो है परमेश्वर ने हमें दिए हैं, और छह दिन में हमें क्या करना है, हमारे पास अपना काम करने के लिए समय है। लेकिन सातवां दिन जो है हमारे लिए है कि हम परमेश्वर का अध्ययन करें, और परमेश्वर के काम के लिए उन्होंने जब छह दिन कंप्लीट होगा, उन्होंने देखा सब बहुत अच्छा, एवरीथिंग वॉज वेरी गुड, गॉड सॉ एंड ही फेल्ट इट वॉज वेरी गुड, एंड देन ही रेस्टेड फ्रॉम हिज फिजिकल लेबर on the Sabbath day. So then Sabbath is made for us. Okay, this was the creator of this universe. He wanted us, he wants us to celebrate Sabbath as a joyous occasion for us. And agar dekha jaye Bible mein, aap utpatti se le lijiye aur prakashit vakya tak le lijiye, aap koi bhi pustak uthayenge, Bible ki jo 66 pustake hai, उसमें से आपको पता लगेगा कि बाइबल जो है अधिकतर जो है बता रही है उसके बारे में, सैबत के बारे में बताती है। यहाँ पे जो है तीन चीजें हैं जो कि परमेश्वर हमें बताना मांगता है। कि सबसे पहली बात है कि परमेश्वर ने जो है सैबत के दिन आराम किया अपने फिजिकल लेबर से। गॉड रेस्टेड ऑन द सेवंथ डे after taking rest from his physical labor. That is the first point we have to remember. ये हमें याद करने की बात है। And अगर देखें निर्गमन 31:17 में अगर देखें, तो God rested and was refreshed. अक्सर हम Adventist लोग जो है, जैसे ही फ्राइडे आ जाता है हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है, आई फील वेरी ग्रेट when Sabbath comes. And then, why I feel great? Because then I have rest on Sabbath. My Sabbath begins from Friday evening and it goes till Sabbath evening. So I enjoy my Sabbath blessing from my Creator. So I rest from my physical labor. And yahan pe ab dekhte hain ki Khuda ne is din ko banaya aapke aur mere liye. Hamare paas 6 din hai apna kaam karne ke liye, lekin 7th din Ishwar ka hai. हमें उसका अध्ययन करना है। दूसरा पॉइंट जो हम देख रहे हैं वो कि
परमेश्वर ने इसको आशीषित किया. ओके, गॉड ब्लेस द सैबथ डे. ओके, अगर खुदा सैबथ को बरकत दे रहा तो बरकत किसके लिए है? आपके और मेरे लिए. तो जब बरकतें वो हमें दे रहा तो हमें क्यों नहीं सैबथ को मनाना चाहिए? We should celebrate Sabbath as God's memorial and He wants us to celebrate. And the third point that I want to tell about is God sanctified the Sabbath. इसको पवित्र ठहराया. किसी भी दिन को परमेश्वर ने पवित्र नहीं ठहराया है. Only इस दिन को परमेश्वर ने पवित्र ठहराया है. तो हम देखते हैं ये तीन पॉइंट जो हम देख रहे हैं, जब हम देखते हैं कि इजरायली लोगों को जो है मना दिया गया, और मना जो है उनको पहले 6 दिन जो है वो पहले 5 दिन जो था मना उनको डेली का पिकअप करना था प्रतिदिन. उनको अपने फैमिली के मुताबिक अगर एक फैमिली मेंबर तीनों मील खाएगा तो चाहे बोल ले लीजिए, चाहे कटोरा ले लीजिए, चाहे कप ले लीजिए, अगर एक कटोरा एक टाइम में करा तो 3 कटोरे लेगा, 5 मेंबर है तो 15 कटोरे हो जाएंगे एक दिन के लिए. जब 5 दिन जो है उनको जो है एक एक दिन का ही प्रतिदिन का उठाना पड़ता था, लेकिन 6th day when the 6th day came, they had to pick up double the portion. 6th day उनको दुगना उठाना पड़ता था, एक फ्राइडे के लिए और यानी के सैबथ के लिए 6th day के लिए, दूसरा 7th दिन के लिए उठाना पड़ता था. कुछ लोगों ने, इजरायलियों ने ये सोचा कि हमें तो रोज मिलता है तो हम आज क्यों डबल उठाएं. परमेश्वर ने उन्हें बताया था कि तुम डबल उठाओगे, उन्होंने नहीं उठाया. लेकिन जब सैबथ के दिन गए तो उन्हें कोई मन्ना नहीं मिला वहाँ पे खाने के लिए, और उनको एक तरह का व्रत रखना पड़ा. और हम देखते हैं कि कैसे परमेश्वर ने इजरायली लोगों को मन्ना के द्वारा सिखाया कि सैबथ का उन्हें पालन करना जरूरी है. जब हम देखते हैं कि पुराने नियम में यह बताया गया है, फिर यहाँ पे बताया गया है कि उन्होंने जो है ये 10 आज्ञाएं हैं जो उसने हमें दी हैं. 4th आज्ञा जो बता रही है रिमेम्बर, मतलब याद कर, याद करके तू इसे पवित्र मानना. It says, पवित्र मानना. फिर 6 दिन में जो है तूने सब काम करने हैं जो भी तेरा फिजिकल लेबर है. 7th दिन तुझे क्या करना है? रेस्ट करना है. 7th दिन वो काम नहीं करना जो कि तू पहले 6 दिनों में करता रहा है. 7th दिन तुझे वो काम करना है जो परमेश्वर तुझसे चाहता है. परमेश्वर ने तुम्हें 6 दिन दिया और कहता है एक दिन मेरे लिए आपको पवित्र रखना है, उसको मानना है. इसका मतलब ये नहीं कि हम जाके सो जाएं, क्या सबत का दिन आज हम सो सकते, नहीं ऐसा नहीं. परमेश्वर चाहता है कि हम एक दूसरे के लिए प्रार्थना करें, एक दूसरे के साथ मिलकर रहें, एक दूसरे के साथ हमारी फेलोशिप बनी रहे. दिस इज व्हाट गॉड वांट्स अस टू डू. सो देयरफॉर ही सेज रिमेम्बर. किसी भी आज्ञा में उसने वर्ड रिमेम्बर यूज नहीं किया है. He's never used the word remember, but only this 4th commandment he says, remember the Sabbath day to keep it holy. क्या ना ये याद करके मानना. 6 दिन में उसने दुनिया बनाई थी क्रिएशन के टाइम में, और 7th दिन उसने क्यों उसने मनाया? हमें सिखाने के लिए. जब परमेश्वर ने 7th दिन रेस्ट किया तो हम आदमी या मनुष्य को भी चाहिए कि हम 7th दिन इसको क्या करना है, हमें याद रखना है. ये एक इम्पोर्टेंस है हमारे लिए, क्योंकि फिर यहाँ पे हम देखते हैं कि ये एक सील ऑफ गॉड है. सैबथ जो है एक चिन्ह है परमेश्वर के लोगों के लिए. अब आप देखते हैं कि सील अगर आप देखें तो उसमें 3 चीजें होती हैं. एक होता है नेम ऑफ द टाइटल, एक है दूसरा, एक है नेम ऑफ द ओनर, दूसरा है टाइटल, और तीसरा है jurisdiction या जगह जो उसके अंडर में अथॉरिटी. अगर देखा जाए सैबथ का जो साइन मैंने बताया कि सैबथ जो है इसका नाम क्या है, लॉर्ड योर गॉड, दैट इज द नेम. एंड देन द टाइटल क्या है, क्रिएटर ऑफ हेवन एंड अर्थ, दैट्स द टाइटल ऑफ गॉड. एंड व्हेन लुक एट द jurisdiction, हेवन एंड अर्थ,
ओके। तो इस तरीके से आप देखते हैं, कोई भी सील आप लेंगे उसमें, जैसे हमारे स्कूल की सील है सेवंथ एडवेंटिस्ट स्कूल, ओके, किसके नाम से सील है? प्रिंसिपल के नाम से, तो प्रिंसिपल का नाम आ जाएगा। और फिर उसके बाद जो है कहाँ पे? हापुड़। तो इस तरीके से जो है ये सील जो है तीन चीजों को जाहिर करती है, और सबत का दिन जो है वो जाहिर करता है कि परमेश्वर का पद चिन्ह है, परमेश्वर का सबत का मेमोरियल है जिसको कि हमें याद रखना है। ये जो सबत का कमांडमेंट है, सबत हैज बीन डिवाइडेड इनटू टू डिफरेंट ग्रुप, ओके। फर्स्ट इज द सिक्स डेज ऑफ वर्क, सेकेंड इज द सबत। सबत को दो हिस्सों में बांटा गया है। पहला हिस्सा है छह दिन जो हमारे पास है जिसमें हम काम करते हैं, और सातवां दिन सबत जिसमें कि हमें क्या करना है, रेस्ट करना है अपने शारीरिक काम से, फिजिकल लेबर से। तो जब हम देखते हैं यहाँ पे कि यीशु मसीह जो है क्रिएटर एंड रिडीमर दोनों ही है, मुक्तिदाता भी है और सृष्टिकर्ता भी है, और इसलिए वो हमें बताता है कि वो सन ऑफ मैन भी है, परमेश्वर मनुष्य का पुत्र भी है, और उसको जो है टाइटल दिया हुआ लॉर्ड ऑफ द सैबथ। मरकुस 2:28 में अगर देखें तो वहां पे पता लगेगा यीशु मसीह को बोला गया सबत का प्रभु, और वो जो है अगर हम देखें जो चेले थे वो सबत को मानते थे, यीशु मसीह के साथ वो सब सिनेगॉग में जाते थे, चर्च में जाते थे। हम देखते हैं पौलुस जो है सबत को मानता था, पीटर जो है सबत को मानता था, जितने भी चेले हैं सब ने सबत को पालन किया, क्योंकि उनका गुरु जो यीशु मसीह था और जो हमारा भी गुरु है वो जो है सबत का पालन करने के लिए, क्योंकि वो करता था, इसलिए उसके चेलों ने भी वही किया जो कि वो चाहता था यीशु मसीह उनसे करवाए। सबत का मीनिंग क्या है? इसका परपेचुअल मेमोरी ऑफ मेमोरियल ऑफ क्रिएशन, ओके। देखा जाए कि सबत जो है एक तरीके की यादगार है, प्रभु ने हमें छह दिन में छह दुनिया की सृष्टि करके सातवां दिन जो है हमें याद करके मनाने की बोला गया है। ये सिंबल ऑफ रिडेम्पशन है, ओके। ये एक तरह से हमारे लिए मुक्ति का द्वार है, क्योंकि अगर देखें इसराइलियों को जब इसराइल इजिप्ट के बॉन्डेज में थे, स्लेवरी में थे, उनको वहां से निकाला गया, उनको वो बंदिश से निकाल के और उन्हें बाहर ले जाया गया इजिप्ट से। वो पाप में पड़े हुए थे और उससे पाप से निकल के उन्हें खुले जगह में ले जाया गया, और खुदा उनको लेकर आया और उन्हें अपने पापों से छुटकारा मिला। सैबथ इज अ साइन ऑफ अ गॉड्स ट्रांसफॉर्मिंग पावर, अ साइन ऑफ होलीनेस एंड सैंक्टिफिकेशन। हम देखते हैं कि सबत के दिन हमें बड़ा अच्छा लगता है, हमारे दिमाग में कोई बुरे ख्याल भी नहीं आते। वी थिंक ऑफ गुड थिंग्स, वी थिंक ऑफ होली थिंग्स, वी थिंक ऑफ गोइंग टू चर्च। द मोमेंट वी थिंक ऑफ चर्च वी स्टार्ट ब्रिंगिंग आवर बेस्ट क्लोथ्स फॉर अस टू गो टू द चर्च एंड प्रेज गॉड, टू हैव फेलोशिप, टू हैव कम्युनियन विद आवर फेलो ह्यूमन बींग्स, टू फॉर आवर चर्च मेंबर्स हुम वी हैव नॉट सीन फॉर द maybe for past 1 week or 2 weeks, and we can have fellowship with them. That is the meaning of Sabbath. हमें Sabbath में यही करना है। Sabbath जो है sign of loyalty है। हम परमेश्वर से कितना loyal हैं, कितने वफादार हैं, ये हमें Sabbath जब हम मनाते हैं तब हमें पता लगेगा। हम देखते हैं कि ऐसा भी time आ रहा है कि जब हमारे पास ये Sabbath ही एक ऐसा चिन्ह है जो कि हमें दूसरे लोगों से अलग करेगा, जो कि हमें परेशानियों में डाल सकता है। जब संडे लॉ जब आएगा तो हम परेशानियों में हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारा टेस्ट होगा, परीक्षा होगी कि हम सबत को पाक रखने में कितने वफादार हैं परमेश्वर के। तो ये बहुत जरूरी है कि यहाँ पे बताया गया है प्रकाशित वाक्य 14:12-9 में कहा गया है, those who are loyal, जो वफादार हैं, and keep the commandment of God and the faith of Jesus, those who worship the beast and its image. Okay, एक दो तरह के लोग हैं, एक जो कि beast और उसकी इमेज को, जो बुत परस्ती में है, एक जो है जो सबत को परमेश्वर को मानते हैं। दो तरह के लोग आज भी हैं हमारे बीच में। हम किस तरफ जाना मांगते हैं? हम परमेश्वर को मानना मांगते हैं, सबत की उपासना करना मांगते हैं,
या हम बुतपरस्त लोगों के साथ अन्य जातीय लोगों के साथ जाते हैं जो कि हमारे जैसे नहीं हैं। यहाँ पे जो है सबथ है टाइम ऑफ फेलोशिप, हम चर्च में जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, उनका दुख और खुशी में उनके शामिल होते हैं और उनसे बात करके हमें बड़ा अच्छा लगता है जब घर आते हैं। तो टाइम ऑफ फेलोशिप इज गोइंग टू द चर्च, साइन ऑफ राइचियसनेस बाय फेथ। ओके, यहाँ पे जो है ये एक तरीके का तरीका है कि हमारा जो है पवित्रता जो है जो विश्वास है वो हम कितने पवित्रता में बढ़ रहे हैं। इट्स अ सिंबल ऑफ रेस्टिंग इन जीसस क्राइस्ट। ओके, हम मसीह में कितना बढ़े हुए हैं। मैंने जब मैं प्रार्थना करती मैं ये कहती हूँ परमेश्वर लोग मुझे ना देखें मगर तुझे मेरे मैसेज में देखने वाले बने। हम ये चाहते हैं कि लोग हमें ना देखें लेकिन मसीह जो हमसे बुलवाता है उस मैसेज को लोग देखें और सुने और माने। और ये कहते हैं कि इसको चेंज करने की लोगों ने बहुत कोशिश करी और कुछ हद तक उन्होंने चेंज भी कर दिया है। हम देखते हैं कि बाइबल में कहीं भी नोवेयर इन बाइबल इट इज गिवन दैट सैबथ संडे इज द सैबथ। Nowhere Bible tells us about people who are worshipping on Sunday. They are worshipping because they feel Jesus Christ was resurrected on Sunday. So therefore, they worship God on Sunday. हम देखते हैं कि जो Protestants हैं दूसरे Seventh Adventist Church के अलावा वो लोग ये सोचते हैं कि यीशु मसीह जो है तीसरे दिन जिंदा हुआ, हफ्ते के पहले दिन जिंदा हुआ तो वही दिन जो हमारे लिए उपयुक्त रहेगा कि हम उसको सबत माने। तो यहाँ पे जो है इसमें डैनियल के सातवें अध्याय में बड़े क्लियरली जो भविष्यवाणी दी गई थी कि वो जो है उसको चेंज करेगा और ये भविष्यवाणी जो है वो पूरी हो गई है। राइज ऑफ संडे ऑब्जर्वेंस सबत को हम देखते हैं कि यहाँ पे कॉन्स्टेंटिनोपल जो है कॉन्स्टेंटिन जो सम्राट थे रोम के, उन्होंने ये देखा कि लोग जो है संडे को सन गॉड को वर्शिप करते हैं। ओके, सूर्य देवता को वो पूजा करते हैं। उन्होंने ये सोचा कि लोग सबत के दिन और संडे के दो दिन क्यों लोगों को काम से छुट्टी मिलनी चाहिए। उन्होंने कहा सबको जो है एक ही दिन हम रखेंगे, हम संडे के दिन वर्शिप करेंगे और सबत के दिन लोगों को काम करना पड़ेगा। ये डिग्री भी निकाली गई और इस तरीके से डिग्री के बाद जो है वो रोम के चर्च ने रोमन कैथोलिक चर्च ने ये उसको सबत से संडे में परिवर्तित कर दिया। तो हम देखते हैं यहाँ पे कि संडे लॉ जो है ये मार्च 7 AD 321 में जो है संडे को जो है मानना शुरू कर दिया गया। ओके, फर्स्ट सिविल संडे वाज मार्च 7 AD 321 और संडेस पॉपुलरिटी अमंग द पेगन सन वर्शिपर्स एंड द एस्टीम विद विच मेनी क्रिश्चियंस रिगार्डेड इट, कॉन्स्टेंटिन होप दैट बाय मेकिंग अ संडे हॉलिडे ही कुड एंश्योर द सपोर्ट ऑफ दीज टू कॉन्स्टिट्यूएंसीज बाय द गवर्नमेंट। वो अपनी गवर्नमेंट के लिए क्या मांग रहा था, वो चाह रहा था कि मेरी गवर्नमेंट को ये लोग सपोर्ट करें। तो ज्यादातर लोग जो है सूर्य देवता को संडे को वर्शिप करते थे, इसलिए उसने जो है ये मुनासिब समझा कि संडे को दिन ही जो रखा जाए ताकि लोग संडे को छुट्टी भी करें और संडे को वो अपनी आराधना भी करें। तो यहाँ पे 538 से जो है 1798 तक 1260 साल का जो समय ये मसीही लोगों के लिए प्रताड़ित वाला समय था, इसको डार्क एजेस भी कहा गया है। लोगों को सताया गया, उन्होंने मसीह के नाम पे उन्होंने कोड़े खाए, उन्हें मसीह के नाम पे जलाया गया और उन्हें बोला गया कि मसीह का नाम नहीं लेना है, लेकिन वो लोग वफादार रहे। उनके बच्चों को जो है उनके सामने मार दिया और इस तरीके से ये सताहट का समय था 1260 साल का। 538 AD से शुरू हुआ, 1798 जब पोप को जो है हिरासत में लिया गया, बंदी बना के फ्रांस ले जाया गया जनरल पर्थिये के थ्रू, इस तरीके से पोप की जो पावर है वहां पे थोड़े समय के लिए बंद हो जाती है, लेकिन फिर जो है दोबारा
पोप को फिर ताकत मिलती है, पावर मिल जाती है और फिर से जो है रोमन कैथोलिक चर्च जो है स्टैब्लिश हो जाता है। तो हम देखते हैं कि लोग जो है अगर संडे को वर्शिप कर रहे हैं वो चौथा जो हुक्म है उसकी तामील नहीं कर रहे हैं। अगर हम चौथा हुक्म को कहते हैं रिमेम्बर द सैबथ डे टू कीप इट होली और हम संडे के दिन वर्शिप कर रहे हैं, तो ये आदमी ने अपनी सहूलियत के लिए संडे को वर्शिप रखनी शुरू कर दी। यहाँ पे दिखा हुआ है 1400 AD में पेट्रस डी एनकार्नो ने जो है बताया कि पोप कैन मॉडिफाई डिवाइन लॉ सिंस हिज पावर इज नॉट ऑफ मैन बट ऑफ गॉड एंड ही एक्ट्स इन द प्लेस ऑफ गॉड अपॉन अर्थ विद द फुलेस्ट पावर ऑफ बाइंडिंग एंड लूजिंग हिज शीप। अगर आप पोप को ये रोमन कैथोलिक चर्च का जो हेड है पोप, उसको ये पूरी अथॉरिटी है कि वो सैबथ को जो है चेंज कर सकता है, क्योंकि वो इस पृथ्वी पर परमेश्वर की जगह जो है वो काम कर रहा है। तो ये रोमन कैथोलिक चर्च ने जो है इसको चेंज लेकर आए सैबथ से संडे में। और यहाँ पे जो है इनके जो कैटेकिज्म है उसमें सीरीज ऑफ क्वेश्चन जो है उनसे पूछे गए। और यहाँ पे जो है वो विच इज द सैबथ, जो उनसे पूछा सैबथ का दिन कौन सा है, रोमन कैथोलिक चर्च एक्सेप्ट करता है कि सैबथ का दिन जो है वो सैबथ ही है, संडे नहीं है। देन फिर कहता व्हाई डू वी ऑब्जर्व संडे इंस्टेड ऑफ सैटरडे, हम संडे क्यों मनाते हैं सैबथ की जगह सैटरडे की जगह। और फिर उनका आंसर आया वी ऑब्जर्व संडे इंस्टेड ऑफ सैटरडे बिकॉज द कैथोलिक चर्च ट्रांसफर्ड द सोलेमनिटी फ्रॉम सैटरडे टू संडे। कैथोलिक चर्च ने सैटरडे से संडे को ये दिन को ट्रांसफर किया है, इसलिए हम इसको मानते हैं। भाई और बहनों, वो समय भी आने वाला है कि जो लोग मसीह के आज्ञाओं का पालन करते हैं और वो जो सबत को जिन्होंने ना मान के सबत के संडे को मानते हैं, फिर वो मसीह के आने से पहले फिर से सबत को स्थापित किया जाएगा। और ये जो है लोग फिर से सबत को, जैसे कि अभी भी लोग हैं सेवन डे एडवेंटिस्ट चर्च, वो अभी भी इस कलीसिया को कायम रखे हुए हैं, क्योंकि सबत का दिन परमेश्वर ने हमें दिया है। और उसने जो है सबत यीशु मसीह गिरजे में जाते थे, वहाँ बाइबल पढ़ते थे, फिर वो चेलों के साथ घूमने जाते थे, फिर वो चंगाई भी करते थे लोगों की और उनको सिखाते भी थे। तो सबत का मतलब ये नहीं कि हम जाके बिस्तर में सो जाएं, सबत का मतलब है कि हम जाके लोगों के साथ मिलें, उनके हालचाल पूछें, उनके लिए प्रार्थना करें और उनके कोई परेशानी है उसकी परेशानी को भी सुने और उनके लिए हम दुआ करते रहें और उन्हें हिम्मत बंधाएं, उन्हें आशा दिलाएं कि परमेश्वर उनके साथ है। ये है सबत के बारे में जो कि हमें सबत मानना चाहिए, क्योंकि परमेश्वर ने कहा है रिमेम्बर द सैबथ डे टू कीप इट होली, याद करके सबत के दिन को पाक मानना, और हमें वो ही करना है।